ये मनीष भाई, हमारे दिमाग में बहुत बढ़िया प्लान है पैसा कमाए के। राते रात राजा बन जेबे हम। और ये सही बात है। हाँ हाँ का कौन आइडिया? और ये म्यूजिक खुद बनाए के बेचे के आइडिया। लेकिन भैया हमसे म्यूजिक बनाए कैसे? ना हमारे पास ढोलक है ना मंजीरा है। अरे तो हम है ना, चल हम तो कम म्यूजिक बनावे सिखाई दे। अच्छा तो एक काम करो, जो आइडिया हम तो अभ्यास स्टार्ट कर दिन जाए। हाँ का बहन से स्टार्ट करबे। चल बस तुम फोन से बस रिकॉर्ड करे वो आवाज के, ठीक? बाकी सब हम कह लिया भाई। हाँ ठीक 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 ठीक। चलो म्यूजिक मारे तुमका ध्यान वाली सर। मनीष भाई बहुत बढ़िया म्यूजिक रिकॉर्ड है। यूट्यूब वाले का भी अच्छा